तो आज मेरे दोस्त का डॉग मुझ पे अटैक कर देगा, मैंने सोचा नहीं था। हाँ जी दोस्तों, मैं हूँ आदिफ्लिक्स और बात कुछ ऐसी है। आज मैं शाम को जल्दी से पूजा कर लेता हूँ क्योंकि आज मैंने अपने बावर्ची दोस्त के पास जाना था। जैसे तैयार होकर मैं अपनी बाइक को ऑन करता हूँ, मैं देखता हूँ कि इसमें तो पेट्रोल ही नहीं है। फिर क्या 2 मिनट सोच विचार करने के बाद मैं इसमें दारू ही डाल देता हूँ। अब सिर्फ मेरी बाइक चलेगी नहीं, हवाओं से बात करेगी। मजाक कर रहा हूँ गाइस, पेट्रोल ही डाला था। फिर जैसे ही पेट्रोल डाल के मैं अपने दोस्त के घर पहुंचा तो इसका डॉग मेरे को देख के इतना खुश हो जाता है कि ये मेरे पास दौड़ा ही चलाता है। और ये देखो, मेरा बावर्ची दोस्त गाजर का हलवा बनाने की तैयारी में लगा हुआ था, पर गाइस ये मेरे साथ स्कैम ही कर देता है। गाजर का हलवा बोल के मिक्स वेज सब्जी बना देता है। उस हिसाब से इस बावर्ची दोस्त ने मेरे को धोखा ही दे दिया। फिर मैं और मेरा दोस्त पिज्जा खाने आए थे और इतनी सर्दी में मैंने रेस्टोरेंट वालों ने एसी लगा के रखा हुआ था। और गाइस पिज्जा आने के बाद मेरे बावर्ची दोस्त की खुशी तो देखो कैसे इसकी जीभ लपलपा रही है। फिर पिज्जा खत्म करने के बाद हम पेस्ट्री खाने आते हैं। मेरे पैसे खर्चाने के बाद इसका रिएक्शन तो देखो। गाइस प्रवेश आपसे कुछ बोलना चाहता है? गाइस मैं यही कहना चाहता हूँ, आदिफ्लिक्स को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और मेरे दोस्त को बहुत ज़्यादा भर भर के प्यार करें। थैंक यू। ठीक है गाइस। तो गाइस आज के व्लॉग के लिए बस इतना ही। मिलता हूँ आपसे किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।